बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंड, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। अच्छा फ्रेंड, जैसे कि हम टेक्निकल वीडियोस आपके लिए बनाते हैं, तो एक दफ़ा फिर जो है ना, आज मैं आपको बताऊंगा। ये लैपटॉप है, HP पेविलियन सीरीज़ है और इसको हमने अपग्रेड करना है। ठीक है, इसमें हमने इसमें अभी इस टाइम नॉर्मल हार्ड ड्राइव लगी हुई है, वो हम रिमूव करेंगे। ठीक है, और इसमें हम लगाएंगे M2। ठीक है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है और इसकी बूटिंग 10 टाइम फास्ट होती है नॉर्मल हार्ड ड्राइव से। तो अपग्रेड करना था, तो मैंने कहा चलें वीडियो बना देते हैं कि ये इसमें कैसे प्लग होगी SSD। और उसके बाद हमने इसमें रैम ये भी एक्सटेंड करनी है, रैम भी अपग्रेड करनी है। तो हमारे साथ रहिएगा, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको ये बताऊंगा कि ये प्रॉपर जो है ना ओपन कैसे होता है, और इसमें आपने ये रैम और जो M2 सॉलिड स्टेट ड्राइव है वो कैसे इसके अंदर इंस्टॉल होती है। सबसे पहले तो ये आपने HP का ये देखें, ये जो पवेलियन सीरीज़ है ये कहाँ से ओपन होता है। इसके ये बैक साइड कवर है। ठीक है, तो इसको स्क्रू हटाते हैं। यहाँ पे ये रबड़ लगी है, इसके नीचे भी स्क्रू होते हैं। इसको आपने अच्छा, ये अभी इसके स्क्रूज तो सारे खुल चुके हैं। तो इसका हमने यहाँ पर इसका ये ऑप्टिकल ड्राइव है, ये निकाला, इसकी साइड पे कर दिया। अब हमने इसका जो ये इसका पैनल है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो पैनल है ये ओपन होगा, तो ये वाला कवर नीचे वाला निकल आएगा। ठीक है, इसका भी मैं आपको बताता हूँ अभी। इसका जब भी आपने खोलना होगा तो इसका आपने ये कॉर्नर से यहाँ पे ये जो कॉर्नर है, ये जो कॉर्नर है यहाँ से आपने इसको ओपन करना है। ये C पैनल है लैपटॉप का। सेकेंड हमने ये रैम भी लगानी थी इसमें, ये भी लगा लेते हैं।
तो ये सिंपल सा काम था फ्रेंड, मैंने आपको उसका तरीका बता दिया। ठीक है, हमारा पीसी जो है लैपटॉप है अपग्रेड हो गया है। अभी हम इसके सारे स्क्रू वापस लगा देंगे। ये वाला पैनल उसी तरह आपने आराम से पहले प्रॉपर इसको बिठा देना। ये स्ट्रिप आपने इस तरह वापस लगा देनी है। तो ये थी आज की वीडियो फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट हम इसकी जो है ना इंस्टॉलेशन की वीडियो आपको एक बना के देंगे। अपग्रेड तो हमारा हो चुका है। इसमें एक मॉड्यूल लगी थी 4 GB की, और हमने इसमें 4 GB की एक मॉड्यूल और लगाई है। और इसमें नॉर्मल ड्राइव स्टोरेज के लिए लगी हुई थी। एक हमने स्पीड इसकी है ना एक्सटेंड करने के लिए, स्पीड काफ़ी इसकी स्लो थी, तो हमने इसके अंदर M2 हार्ड ड्राइव लगा दी है। बूटिंग इससे अब इसकी फ़ास्ट हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। बहुत ही सिंपल है, आप अपना पीसी खुद भी अपग्रेड कर सकते हैं। हमारा वीडियोस का मकसद यही है कि आपको हार्डवेयर की थोड़ी सी अपडेट जो है ना वो करते रहें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। हमारे चैनल को लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें, और वीडियो अपने फ्रेंड को शेयर भी करें जो जो लैपटॉप यूज़र हैं, ताकि उनकी रहनुमाई होती रहे। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।